एबे आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर पाणीपाग को नहीं एक बड़ खबर सामना आसी तेबे बर्तमान जहाँकि सूचना मिलूँ राज्य में आहरी 7 दिन जाए कालबैशाखी वर्षा आवार संभावना यह नहीं पाणीपाग विभाग पक्षर सतर्क रहा कड़ा चेतावनी तेबे एने केउं सब जिला को केते मात्रा विपद रही से नहीं भिडियो संपूर्ण अपडेट जाना किंतु ता पूर्व भिडियो को गोटे लाइक करूँ और भिडियोटी को आपण सांगसाथी मानक अधिकरू अधिक मात्रा शेयर करूँ। जदि आम चैनल आपन प्रथम थर वीडियो देखते ताहले एबे ही चैनल को सब्सक्राइब करी पाखर थिबा बेल आइकन को प्रेस करी ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर रखंतु एवं आपण माने एही वीडियोटी को केउं जिल्ला देखुछन्ते हमको निहाती भाबरे गोटे कमेंट करी जणांतु। पाणीपाग विभाग पक्षर मिलिथिबा सूचना अनुसार राज्य में आहरी 7 दिन जाए कालबैशाखी वर्षा आवार संभावना एने सूचना देछि आंचलिक पाणीपाग विभाग। आसंता 24 घंटे दक्षिण उपकूल ओडिशार किछि स्थान में बिजुली घड़घड़ी सह हालुकारु मध्यम धरणर वर्षा आवार संभावना रही। वर्षार सतर्कता को नहीं मालकानगिरी कोरापुट रायगड़ा गजपति गंजाम कलाहांडी सेहीपरि 6 जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी करछि पाणीपाग विभाग। गत 24 घंटे किछि स्थान में वर्षा होइथिबा बेले मयूरभंजर करंजिया 86.0 मिलीमीटर सर्वाधिक वर्षा संभावना रही। सेहीपरि सर्वाधिक तापमात्रा बलांगीर 40.8 डिग्री रेकर्ड कर जाइछि। सेहीपरि किछि जिल्ला रे 50 रु 60 किमी झड़ पवन बहिबार संभावना रही। यह सहित नवरंगपुर कलाहांडी बौद्ध अनुगुल ढेंकानाल नयागढ़ खोर्धा पुरी जगतसिंहपुर कटक केन्द्रापड़ा जाजपुर भद्रक मयूरभंज सुंदरगढ़ और बालेश्वर यही 18 जिला को येलो वार्निंग जारी करछि आंचलिक पाणीपाग विभाग। यही सब जिले में 40 रु 50 किमी झड़ पवन बहिबार संभावना रही। आसंता काली बिजुली घड़घड़ी सह हालुकारु मध्यम धरणर वर्षा संभावना रही से आपण मैंने सतर्क रुहंतु। ब्यूरो रिपोर्ट जागरण टीवी।